बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम जलील ख़ान है। मैं कोहिनूर मिल से आया हूँ, पेशावर रोड। मैं तकरीबन 6 महीने से मुझे बैक पेन थी। मैंने काफ़ी डॉक्टरों को दिखाया कि मतलब कोई आराम मुझे इस तरह नहीं आ रहा था। तो फिर मुझे सीपीटी वालों के पास में आया हूँ, जो उनका जो उनकी प्रैक्टिस है, जिनका मैनुअल जो करते हैं। मुझे अभी काफ़ी अभी आराम है और 100 में से तकरीबन 90% जो है ना, मैं अभी अपने आप को बहुत अच्छा फ़ील कर रहा हूँ कि तो आपको भी अगर इस तरह कोई मसला हो तो आप इनके एड्रेस के मुताबिक और इनके दिए गए नंबर पर आप आ सकते हैं। शुक्रिया।